और गाइस ये है जनरल कोच। इधर बहुत भीड़ है, ये गाइस आप देख सकते हैं। सो गाइस गुड मॉर्निंग। और गाइस मैं ये वीडियो बना रहा हूँ 2:07 पे। आपको विश्वास नहीं होता, मैं आपको टाइम दिखा देता हूँ। ये देखिए गाइस 2:07 हो रहे हैं। और ऐसी मैंने एक वीडियो करीब 2 साल पहले डाली थी, क्योंकि मैं गांव जा रहा था। और इस बार भी गांव जा रहा हूँ, लेकिन मैं इस बार एक मैरिज अटेंड करने जा रहा हूँ जो हमारे रिलेटिव में ही है। सो गाइस मज़ा बहुत आने वाला है इस वीडियो में। मैं फ्रेश होके आता हूँ, फिर मैं आपको आगे बताता हूँ कि हम कहाँ जाने वाले हैं और कैसे करेगा सब कुछ। सो गाइस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। A few moments later. सो गाइस मैं फाइनली रेडी होके आ गया हूँ। और गाइस अभी भी टाइम हो रहा है 4:30, 4:30। मतलब अभी भी हमें करीब 5 बजे के आसपास निकलना है, तो अभी आधा घंटा है। और कैब आने में भी टाइम है, तो इसलिए वो कैब आएगी तब हम जाएंगे। और गाइस ये जो व्लॉग होगा वो 2 पार्ट्स में बनेगा। पहले पार्ट में तो आपको पूरा गांव दिखाऊंगा, गांव में लोगों से मिलवाऊंगा और बहुत मस्ती करेंगे। और उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि गांव में मेरे शादी कैसे होती है, फंक्शन कैसे होता है गांव का। तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है। तो गाइस विदाउट वेस्टिंग टाइम वीडियो को स्टार्ट करें, तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड शेयर कर देना। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। वाह क्या सीन है। एंड गाइज ये देखिए यहाँ पर हो रही है कितनी ज़्यादा भीड़। ये है शू मार्केट, मतलब यहाँ जूते मिलते हैं और आपको महंगे से महंगे जूते, डिट्टो कॉपी उनकी, डिट्टो कॉपी। आपको अंतर ही नहीं दिखेगा, कुछ डिफरेंस ही नहीं दिखेगा। वो मिलते हैं यहाँ पे सिर्फ 400 रुपये में, 500 रुपये में 10-10 हज़ार वाले जूते। तभी यहाँ पे इतनी ज़्यादा भीड़ है गाइज, आप देख सकते हैं बहुत भीड़ है। यहीं से लोग जूते लेके आते हैं और बोलते हैं हमारे पास 10,000 के जूते हैं। गाइज बहुत ज़्यादा भीड़ है, सही। तो गाइस हम थोड़ी देर में अभी
पहुंचने वाले अब रेलवे स्टेशन, पुरानी दिल्ली रेलवे स्टेशन। सो गाइस हम फाइनली उतर रहे हैं। अभी हमने कूली जी को बुलाया है। सो गाइस उन्होंने बोला था कि ना यहाँ पे फ़ोन छीन के ले जाते हैं, इसलिए मैंने उस टाइम वीडियो रिकॉर्डिंग बंद कर दी थी। और ये पुरानी रेलवे स्टेशन, पुरानी दिल्ली रेलवे स्टेशन मतलब बहुत ही बढ़िया सा है। तो न्यू दिल्ली से थोड़ा अलग ही है, मतलब पुराने टाइप का, लेकिन मस्त लग रहा है एकदम दिखने में। अब अभी हम चले रहे हैं स्टेशन के ओर। सो गाइस हम फाइनली ट्रेन में आ चुके हैं और मेरे पीछे बहुत भीड़ है, लेकिन मैं यहाँ पे आके वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि थोड़ा मतलब एक आवाज़ भी आए आपको मेरी और थोड़ा सही भी लगे। सो गाइस इसलिए अभी ट्रेन तो अच्छी लग रही है, मतलब गरीब रथ तो स्मेल तो ये महानंदा एक्सप्रेस है, जैसा देख सकते हैं आप। ये यहाँ पर है एक शीशा और यहाँ पे कर्टन्स भी है, आप देख सकते हैं यहाँ पे कर्टन्स भी है। और ये है पूरा इसका इंटीरियर, आप देख सकते हैं। और एक यहाँ पर है होल्डर, देख सकते हैं। और गाइस ये है लाइट जो ऑफ हो रही है। And this one is also working. सो गाइस अभी हम खा रहे हैं कटलेट और आप देख सकते हैं देखने में बहुत टेस्टी लगता है, तो बिना टाइम वेस्ट कैसे खाते हैं। ये गाइस यहाँ का बाथरूम का हिसाब है, मतलब इतनी ज़्यादा साफ़ सफाई तो नहीं है, लेकिन हाँ मतलब वैसे सही है, ज़्यादा भी नहीं सही कह सकते। और अभी ट्रेन रुकी पड़ी है, आप देख सकते हैं अच्छी तरह से पूरा है कचरा। ये गाइस हम अलीगढ़ उतरे हैं, अलीगढ़ अभी हम उतरे हैं, ट्रेन रुकी है 2 मिनट बस।
प्रयागराज उतर रहे हैं। ये हम प्रयागराज उतर चुके हैं, जिसका पहले नाम इलाहाबाद था, अब बदल चुके हैं। आपको मैं एक व्यू दिखाता हूँ यहाँ का। सो गाइस अभी हो रही है रात और रात में मैं हूँ ट्रेन में। ये देखिए गाइस पूरा रात आपको लेकिन चढ़ जाते हैं हम। फास्ट होगा कोई ट्रेन ये। अब इसको इन्होंने क्रॉसिंग है कि तो गाइस अभी हो चुकी है रात और मैं बना रहा हूँ वीडियो। सो गाइस हम खगड़िया उतर चुके हैं और गाइस ये देखिए यहाँ का व्यू। ये हमारी ट्रेन खड़ी है और बहुत ही ज़्यादा मेहनत करनी पड़ी यहाँ पे सामान उतारने के लिए। अभी हमें ट्रेन भी चेंज करनी है, मतलब अभी हम खगड़िया उतरे, फिर उधर से दूसरी ट्रेन लेनी है, फिर उसके बाद हमें कम से कम 15-20 मिनट लगेंगे और फिर हमारा स्टेशन आ जाएगा। अभी टाइम है और भीड़ भी बहुत है स्टेशन के पास, सब देख सकते हैं बहुत ज़्यादा भीड़ है स्टेशन के पास। देखिएगा तो 25 हो रहे हैं सुबह सुबह। सो गाइस बहुत ज़्यादा भूख लग रही थी, इसलिए मैंने ये विंकीज़ का क्या कहते हैं उसे केक खा लिया। ये गाइस मैं चाय नहीं पीता पर लेकिन बाकी सबके लिए ही चाय। ट्रेन नंबर 1862 कोशी एक्सप्रेस जॉन टू जॉनपुर सहरसा हटिया वाया बेगूसराय पटना has arrived on platform। कृपया ध्यान दीजिए, मान के सहरसा के रास्ते दुर्गापुर से आने वाली बेगूसराय पटना के रास्ते से बढ़ती ये देखिए गाइस 1 hour later. और गाइस ये है जनरल कोच, इधर बहुत भीड़ है। ये गाइस आप देख सकते हैं अभी तो बहुत ज़्यादा भीड़ है यहाँ पे। गाइस अब जाके भीड़ खाली हुई है, मतलब उस समय तो इतनी भीड़ हो गई थी जिसका कोई हिसाब नहीं। 2000 years later. और गाइस इतनी मेहनत के बाद मतलब वो जनरल कोच में इतनी ज़्यादा भीड़ थी तो हम किसी तरह उतर पाए। मतलब सबको एकदम इतनी भीड़ हो के आपने देखा ही होगा, फिर बाद में थोड़ी सी खाली हुई लेकिन उतरते समय हालत ख़राब हो गई। और मैं आपको दिखा, ये देखिए गाइस यहाँ पर हम उतरे, हमारा सामान है और पूरा मतलब बहुत भीड़ हो गई थी, मतलब बहुत ज़्यादा मेहनत हो गई, लेकिन मज़ा भी बहुत आया पहला एक्सपीरियंस, इसलिए आगे वीडियो बना दी। और गाइस ये है यहाँ का रेलवे स्टेशन और अभी मैं जा रहा हूँ खाना खाने, कुछ भूख बहुत ज़्यादा है। और ये देखिए नवाब होटल देख सकते हैं आप, यहाँ पे आप रुक सकते हैं 1 दिन के लिए 2 दिन के लिए जैसे आपका काम हो। बख्तियारपुर में है अभी हम, बख्तियारपुर में है अभी हम, और कुछ ऐसा है यहाँ का सीन। ये तो डेवलप हो चुका है शहर की तरह, लेकिन वही थोड़ा लोग भी हैं सही, लोग बहुत फ्रेंडली हैं, लेकिन थोड़े से
गुस्से वाले भी हैं। तो ये ऐसा कुछ सीन है यहाँ का। इधर हम जा रहे हैं खाना। तो यहाँ पर हम खाने वाले हैं छोले भटूरे। देखिए गाइस, बहुत ही अच्छा बना रखा है, मतलब सही है। तो यहाँ पर हम ये हैं यहाँ के भटूरे। सो गाइस, हम जा रहे हैं टेम्पो रिक्शा में, जो बहुत ज़्यादा मज़ा आता है इसमें जाने में। आप डिज़ाइन देखिए, इसका डिज़ाइनदार है एकदम। तो गाइस, हम फाइनली टेम्पो में बैठ चुके हैं, टेम्पो रिक्शा में, और मज़ा आ रहा है। और आप जानते हैं कि कितना ज़्यादा मज़ा आता है। मैंने पिछली बार भी वीडियो डाली थी, उसमें भी मज़ा आया था, और इस बार और मज़ा आ रहा है। गाना बज रहा है, सुन सकते हैं आपको गाना सुनाई दे रहा होगा। Here we are, we locked down in different cities, and our virtual connection falls apart. Guess it's been too many years since California. Now the memories of us is all I have. See, one day I'm gonna reach ya, take a plane for many miles. We pretend that time didn't pass us by when we're on Mulholland Drive. I know it won't be long before dawn, gotta be patient for a while. Someday we'll look at stars in distant sky, when I'm on the other side. तो गाइस, अब मैं नहा के एकदम रेडी हो चुका हूँ, और अब मैं आपको ऊपर ले जाने वाला हूँ। थोड़ा यहाँ पर जो बन रहा है वो काम दिखाने वाला हूँ, और इसी के साथ साथ ही मैं आपको पूरा दिखाने वाला हूँ एकदम, और घूमेंगे अच्छी तरह। सो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। उस टाइम बहुत ज़्यादा मतलब गर्मी भी लग रही थी, और वो अजीब भी लग रहा था। लेकिन गाइस, एक बात है कि यहाँ पर ना धूप भी है, और मतलब कि ऐसा होता है ना कि धूप में तो गर्मी लगती है, और वो भी गांव में तो बहुत गर्मी लगती है हमारे गांव में। लेकिन गाइस, ये मौसम इतना अच्छा हो रहा है, हरियाली इतनी अच्छी है, इसलिए मैं नहा के आया तो गर्मी तो बिल्कुल भी नहीं लग रही, एक रत्ती भी नहीं। तो गाइस, अभी हम ऊपर चलते हैं, फिर मैं आपको दिखाता हूँ कैसा लगा। चलिए गाइस, चलते हैं। और ऊपर चलते हैं। मेरी मम्मी आता है। गाइस, कितना बढ़िया हरियाली लग रही है एकदम, मतलब बहुत अच्छा लग रहा है। तो गाइस, हम जा रहे हैं ट्रैकिंग पर, और मतलब घूमने एक तरह से। और गांव में मतलब घूमना मतलब ट्रैकिंग ही होता है, एकदम संभाल संभाल के चलना। आपको ये जगह मैंने पहले भी दिखाई है, ये देखिए गाइस। तो उधर ही आए, आज हम आगे जाएंगे, और तो चलते हैं, फिर वीडियो में बनी रहेगा। सो गाइस, ये मिलती है 5 रुपए की आइसक्रीम गाँव में। इसका स्टाइल देखिए ज़रा आप, कैसे टेढ़े में है। कुछ भी कहो, बढ़िया है, टेस्ट में अच्छी है, और मज़ा आ गया खा के। अरे ध्यान से कर, ध्यान से कर। पागल। ये बाबूराव का स्टाइल है, तू ले। Tomorrow. ये कुनाली ला रहे। पूरा दिखा दे।
हाँ साइड से। सो गाइज आज हम जा रहे हैं ब्रह्मा स्थान जहाँ पे बहुत बड़ी पूजा है। लेकिन गाइज अभी हम थोड़ा सा लेट हो गए हैं, मतलब कल भी रात को थी लेकिन कल रात को थक गए थे। लेकिन गाइज अब हम जा रहे हैं और ये उसका रास्ता वो देखिए गाइज, वो वहाँ पर बजरंगबली जी का मंदिर है। यहाँ पे मैंने कहा ना मंदिर बहुत है गाइज। और गाइज ये देखिए कितना बढ़िया व्यू है, कितनी अच्छी हरियाली एकदम, मतलब पूरा पानी सूख चुका है गाइज, देख सकते हैं सब कुछ गर्मी की वजह से। और गाइज ये देखिए कुआं, देखिए गाइज कितना गहरा है, अगर गलती से फ़ोन गिर गया तो बस। और अभी पानी है इसमें। और गाइज ये हो रही है पूजा और लेकिन आज शाम को लास्ट है, इसलिए गाइज हम टाइम पर आ गए और हमने देखी पूजा। लेकिन गाइज अभी और भी बड़ी है कि अगर हम 2-3 दिन मतलब पहले आते हैं, हमें पता नहीं था इसके बारे में, ट्रेन की टिकट भी थोड़ी लेट थी इसलिए बहुत बड़ी पूजा होगी। तो गाइस जैसा आपने देखा कि कितना बढ़िया हुआ था, मतलब बहुत मज़ा आया उधर, मतलब कि इतना अच्छा हो रखा था, पूरा सजा रखा था। वो तो हम लेट आए थे इसलिए ज़्यादा वीडियो नहीं बना पाया, वरना और वीडियो बनाता मैं, लेट हो गया था इसलिए। और लेकिन गाइस मज़ा बहुत ज़्यादा आया, आप भी देखते हैं। लेकिन एक और बात है कि पहले मतलब जो 5-8 दिन थे उस टाइम में बहुत भीड़ थी, बहुत बड़ा टेंट था। लेकिन धीरे धीरे भीड़ कम हो गई और रोज़ ऐसे बनता रहा। लेकिन गाइस अभी मतलब अभी और कुछ भी दिखाना बाकी है, तो गांव का बहुत कुछ दिखाना बाकी है, तो बहुत थोड़ा सा दिखाया है। और जो हम मैं मतलब क्या कहते हैं फंक्शन में जाएंगे उसकी भी वीडियो बनाएं, तो वो शायद दूसरे ब्लॉग में आए, शायद दूसरे पार्ट में आए। तो गाइस मतलब मज़ा बहुत आएगा, तो वीडियो में बनिए रहेगा। और अभी तक आप वीडियो में बने तो बहुत शुक्रिया। तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और शेयर कर देना। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बहुत कुछ देखते हैं।